हेलो दोस्तों, कार टेक्निकल वर्क में आपका स्वागत है। ये देखिए मेरे पास गाड़ी आया है, मैक्सिमो है और ये देखिए स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट नहीं हो रहा है। ये देखिए स्टार्ट नहीं हो रहा है अभी तक खुले। तो इसको हम सबसे पहले मशीन से चेक करेंगे। फिर वायर वगैरह सब तो चेक कर लिए हैं। जैसे देखिए टूटा हुआ था, जब जोड़ दिए हैं फिर भी स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो इसके लिए हम सबसे पहले स्कैनर लगाएंगे। और आगे बढ़ने से पहले जिन भाई लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। कमर्शियल है, मैक्सिमो, पैसेंजर। ये देखिए केम सॉफ्ट का बता रहा है P0340। ये देखिए केम सॉफ्ट में क्या, देखिए केम सॉफ्ट का खोले तो ये देखिए ये जो वायर है ना, इसका वायर टूटा हुआ। देखिए हमने इसको टेपिंग कर दिए हैं और इसको हम थोड़ी लगा देंगे। ये इसका वायर ही टूट गया था, यहाँ पे कनेक्शन पूरा सटा के टूटा था, तो किसी तरह इसको हम जोड़ दिए हैं। चलिए देखते हैं स्टार्ट करके स्टार्ट होता है कि नहीं। ये देखिए स्टार्ट हो गया है और अच्छी तरीके से चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। थैंक यू। फिर मिलते हैं अगला वीडियो में।